लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे जायफल की और जायफल के फायदे की। तो आइए शुरू करते हैं। भारत में खाना बनाने में कई तरह के मसालों का इस्तेमाल किया जाता है। इन्हीं मसालों में से एक है जायफल। जायफल स्वाद और सुगंध से भरपूर होता है। स्वाद और सुगंध से भरपूर होने के कारण जायफल का इस्तेमाल कई तरह की दवाओं को बनाने के लिए किया जाता है। एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक गुणों से भरपूर जायफल कई मौसमी बीमारियों से भी बचाने में मदद करता है। यही कारण है कि घर की दादी नानी आज भी सर्दियों का मौसम शुरू होते ही सभी को जायफल का सेवन करने को सलाह देती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं जायफल सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को भी दूर करने में मदद करता है। आइए जानते हैं सर्दी जुकाम होने पर जायफल का इस्तेमाल कैसे करें। सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों से बचने के लिए जायफल का इस्तेमाल कैसे किया जाए, इसको जानने से पहले इसमें मौजूद पोषक तत्वों के बारे में जानना जरूरी है। जायफल में पर्याप्त मात्रा में विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन ई, मैग्नीज, मैग्नीशियम, कॉपर, फास्फोरस, जिंक और आयरन जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये सभी पोषक तत्व सेहत के लिए बहुत फायदेमंद माने जाते हैं। सर्दी खांसी होने पर इसको कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जायफल में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो सर्दी खांसी जैसी बीमारियों से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। सर्दी खांसी की समस्या होने पर आप जायफल को पीसकर इसका चूर्ण बनाकर खा सकते हैं। जायफल की तासीर गर्म होती है, इसलिए एक दिन में 2 से 3 ग्राम से ज़्यादा इसका सेवन आपको नहीं करना है। सर्दी खांसी की समस्या होने पर आप दूध के साथ जायफल का पाउडर मिलाकर पी सकते हैं। जायफल के साथ दूध का सेवन हमेशा रात में करना चाहिए। अभी मैं आपको बता रहा हूँ जायफल का प्रयोग कफ में कैसे करें। अगर आपको कफ है तो जायफल कैसे आपको यूज करना है। जायफल के पोषक तत्व कफ से भी राहत दिलाने में मदद करते हैं। कफ की समस्या होने पर 1 चम्मच जायफल का चूर्ण लेकर उसमें गुनगुना घी मिलाएं और एक घोल तैयार करें। जायफल और घी के घोल को रात को सोने से पहले सीने पर मलें और सुबह गुनगुने पानी से धो लें। सप्ताह में 2 से 3 बार ही जायफल और घी के घोल का इस्तेमाल करने से आपको कफ से राहत मिलेगी। मुंह के छालों से राहत दिलाता है जायफल। बच्चों को मुंह में छाले होने पर खाने पीने में बहुत मुश्किल होती है। छाले की समस्या दूर करने के लिए आप बच्चे को जायफल खिला सकते हैं। इसके लिए जायफल और मिश्री को मिलाकर खिलाएं। इससे पेट को ठंडक मिलेगी और मुंह के छाले दूर हो जाएंगे। बच्चे को जौ के पानी में मिश्री और जायफल पाउडर मिलाकर देने पर भी राहत मिलती है। तो ये था जायफल के फायदे। जायफल को आपको किस तरह यूज करना है और किस तरह से आपकी बीमारियां जायफल से रफू चक्कर हो जाएंगी और आप हेल्दी रहेंगे। धन्यवाद।